ये आज आपके लेके आए हैं स्नो पी की PR 900 जनरेशन जेन 2। ठीक है, ये आपको मिलेगी सबसे पहले ब्रांड न्यू कंडीशन में, बिल्कुल ब्रांड न्यू है। ठीक है, आपको मिलेगी बहुत ही मुनासिब पैसों में। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। इसके सप्रेसर भी मिलता है। इसका जो स्टॉक है सिंथेटिक स्टॉक है, रबड़ का इसका बट पैड है। ठीक है, और आप ये देख सकते हैं इसका सिलेंडर। ठीक है, और ये आपको मिलेगी गन बहुत ही मुनासिब पैसों में। ऑर्डर करने के लिए दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। ठीक है, मैं आपको एक बार गन का ओवरव्यू करवा देता हूँ। ठीक है, ये देख सकते हैं बिल्कुल ब्रांड न्यू है। ठीक है, ये आपको मिलेगी बहुत ही मुनासिब पैसों में। ऑर्डर करने के लिए दिए गए व्हाट्सएप नंबर रब्ता करें। जो व्हाट्सएप नंबर है वो है 03278566 103। इस नंबर पर रब्ता करके आप इसे ऑर्डर भी कर सकते हैं।